प्रबल वर्षा बेहाल उपकूल ओडिशा। खोर्धा टांगी में सर्वाधिक 74 मिलीलिटर वर्षा रेकर्ड। 27 तारिख सकाळ पर्यंत मिलिबनी निस्तार। वर्षा सह घन कुहुड़ी करिब अस्तव्यस्त। प्रबल वर्षा नहीं 24 घंटा पर्यंत 14 जिला को येलो अलर्ट जारी। वेलमार्क लो प्रेशर प्रभाव में आज सारा राज्य में वर्षा जारी। आसंता 24 घंटा पर्यंत राज्य में एभली वर्षा जारी रहिब बोली पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। विशेषकर पुरी, खोर्धा, कटक, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, नयागढ़, गंजाम, गजपति, कंधमाल, कलाहांडी, रायगड़ा, नवरंगपुर, कोरापुट और मालकानगिरी जिले में प्रबल वर्षा नहीं सतर्कता जारी कर आसंता काली दक्षिण ओडिशार गंजाम, गजपति, रायगड़ा, मालकानगिरी, नवरंगपुर और कलाहांडी में प्रबल वर्षा हेब बोली सतर्कता जारी करिछि पाणीपाग केन्द्र। पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर वेलमार्क लो प्रेशर बेस सक्रिय रही 24 घंटे दुर्बल हो लघुचाप परिणत हो दक्षिण आंध्र और उत्तर तमिलनाडु उपकूल महाहेब लघुचाप। यार प्रभाव में 27 तारिख सकाळ पर्यंत वर्षा हेबार संभावना रही।